हेलो गाइस। तो आप सभी के लिए मैं आज फिर से एक अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आ रहा हूँ। तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ऑल इन वन चैनल। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज मैं आप सब लोग के लिए जो है मैन स्पार्क्स का जो सैंडल है वो लेके आया हूँ, जो कि मुझे अराउंड 525 के आसपास पड़ी है अमेज़ॉन की तरफ से। अभी शायद प्राइस जो है फ्लक्चुएट हो चुका होगा, तो आप चेक करके प्लीज़ कमेंट बॉक्स पे लिख देना कि एक्चुअल अभी इसका जो चल रहा है प्राइस कितना होगा, तो कि जो है बाकी जो कमेंट्स पढ़ रहे हैं उनको भी आइडिया हो जाए। तो चलिए इसे वो खोलते हैं। ये एक्चुअली मैंने ऑलरेडी खोल दिया है, तो आप सभी के लिए मैं जो है इसे वापस से निकाल रहा हूँ ताकि मैं आपको इसकी क्वालिटी दिखा सकूँ। तो देख सकते हैं जैसा कि आपको ब्रांडिंग दिख रही होगी यहाँ पे स्पार्क्स की। चलिए देखते हैं। ये है, ये तो काफ़ी अच्छी लग रही है। स्पार्क्स की ब्रांडिंग जो है दिख रही है मेरे को। तो ग्रिप भी काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को। एक्चुअली मैंने ये 3 साल यूज़ किया है। मेरे पास पुराने सेम इसी के टाइप के थे, तो वापस से मैंने मंगाया क्योंकि मुझे बहुत कंफर्टेबल लगी। आप लोग भी ट्राई कर सकते हो। चल देखते हैं और क्या है। दूसरा पैर, अरे वाह, मुझे स्पार्क्स की यही अच्छी लगती है कि स्पार्क्स अपना जो एक लेबल है, इसकी तरफ से एक बैग भी हमें देता है स्पार्क्स का, जो काफ़ी अच्छा है। पिछले बार भी मुझे मिला था, हर बार मिलता है मुझे बहुत अच्छी लगी। तो इसे मैंने खोल दिया है। बैग भी काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को, काफ़ी स्पेस है, इसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब देख सकते हैं इस सैंडल को। तो मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी है। अब आप मुझे बताइए आपको ये सैंडल कैसी लगी, क्योंकि मुझे तो काफ़ी, मैं इसे पहन के एक बार देख चुका हूँ तो मुझे बहुत अच्छी लगी। इसका जो स्ट्रिप वो भी काफ़ी अच्छा है, बहुत स्ट्रॉन्गली देखिए, जल्दी निकलता नहीं है, बहुत दिन तक टिकेगा। काफ़ी अच्छी लगी है। तो गाइस आज के लिए इतना ही।